ठाकुर और स्वागत करता हूँ मेरा आज का इस ब्लॉग में। तो गाइस काफ़ी दिन के बाद मैं निकल रहा हूँ एक राइड पे, एक इवेंट में निकल रहा हूँ जो मेरे दोस्त के थ्रू आया है। एक आर्मी का एक रिटायर्ड हो रहे हैं जो आज, उनके लिए एक राइड में जाना है गाइस। उनके मतलब उनको थैंक्स देने के लिए एक हिसाब से, क्योंकि वो काफ़ी दिन हम लोगों को सेवा मतलब हम लोगों की सेवा में उनका जीवन बीता है। तो आज उनका रिटायरमेंट का दिन है, तो उनका रिटायरमेंट के दिन एक रैली हम लोग निकालना चाहते हैं। तो इसमें मेरा भाई ने एक कॉल किया था कि भाई आ जाओ, एक रैली है। तो इसी रैली में जाने के लिए गाइस आज मैं निकला हूँ और मेरे साथ जा रहे हैं मेरे अक्षय पाजी, जिनको तो गाइस मेरे हर एक ब्लॉग में देखा ही होगा, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा रहते हैं मेरे ब्लॉग में, काफ़ी हेल्प करते हैं मेरे कैमरा पकड़ने में भी, काफ़ी उत्साहित हैं ये भी मोटो ब्लॉगिंग के लिए। प्रॉब्लम है इसकी वजह से ये भी नहीं कर पाते। तो लेट ना करते हुए हम लोग फटाफट निकलते हैं इस राइड में, और इस राइड के गाइस पूरा आप सब भी मज़ा लेना। और देखता हूँ क्या सीन रहता है आज का राइड का, जैसे आप सब पे क्या हो रहा है यहाँ पे, रोड का या फिर स्कूल का कंस्ट्रक्शन या फिर क्या बोलते हैं काम चल रहा है, रोड ही मोड़ दिया गया गए। अभी राइड में हम लोग अभी जब तक उन लोगों के रैली में जब तक हम लोग सम्मिलित हुए नहीं है, उससे पहले क्यों ना थोड़ा फनी दिखा दिया जाए। कहीं हम लोग कैसा जैसा अभी स्लो राइड कर रहा हूँ ऐसा मैं स्लो राइडर हूँ नहीं, जैसे कि यहाँ पे हर एक ब्लॉग में मेरा देखा होगा मैं
रिकॉर्ड कर रहा था, ये वीडियो नहीं छोड़ रहा, ऑडियो छोड़ रहा है इसे। किक मारे वाला बाइक भैया। ओने के बुझा दिया आराम से जीएस ले मोर जी। तो भाई अभी रैली स्टार्ट हो चुका है और मेरे हिसाब से आई थिंक सारे लोग आ ही चुके हैं और मेरे सामने यहाँ पे बाइकों का क्रेज देख ही सकते हैं। ये देखो आगे से पीछे से पूरा क्रेज है अभी यहाँ पे। मेरे सामने जाके एक बार दिखा दूँ आप सबको, ये देखते हो भाई सारे लोग भाई सारे लोग यहाँ पे डोमिनर है और एक है मैं भी लूँगा भाई, बहुत जल्दी ले लूँगा, अपना भी सपना पूरा होगा। बस आप सबका प्यार चाहिए मुझे लेने के लिए और भाई इस तरह से जुटते हम लोग जितने अगर रैली सामने लेते जा रहे हैं मेरे साथ, हम लोगों के साथ लोग जुटते जा रहे हैं। मैं पीछे रहता हूँ तो काफ़ी सारे व्यू में दिखा दूँगा, एवरीथिंग रिकॉर्ड होगा। मेरे पीछे भी बहुत सारे बाइक है, साइड में भी है लाइनअप। रफ्तार मेरे सामने रफ्तार नहीं है, मैं रफ्तार में पागल हो जाता हूँ। जिनके लिए हम जा रहे हैं वो अभी इसी तरफ से भी आ रहे हैं और लोग स्वागत में जा रहे हैं। ये फर्स्ट टाइम ऐसा कुछ तो ऐसा मेरे साथ हो रहा है, मतलब फर्स्ट टाइम मैं जा रहा हूँ ऐसा कुछ रैली वगैरह में बाइक लेके और ब्लॉगिंग करते करते काफ़ी मज़ा आ रहा है सच में। खींचता नहीं है भाई, मुझे खींचना है, भगाना है। अभी मैं बंद हूँ, ऐसा मज़ा नहीं रहा है मुझे राइड में। धूल मिट्टी मेरे जितने सारे भाई देख रहे हैं मुझे बस उन सबसे यही रिक्वेस्ट है गाइस कि मुझे भी यार सुपर बाइक लेना है या फिर कुछ भी गाइस, एक सुपर बाइक ना भी हो तो एक नॉर्मल बाइक भी चलेगा बस। अगर आप सब अगर करते हो तो मैं ले ही सकता हूँ। ये सब आप लोगों का ही बदौलत होगा, मेरा तो कुछ भी नहीं है गाइस। बड़ी बात है मैं अभी जो बोल रहा हूँ, अभी हम लोग जितने सारे हैं ना सब यंग जनरेशन के लड़के हैं जिनके लिए हम लोग जा रहे हैं। यहाँ पे कोई बुजुर्ग नहीं है हमारे लिए। अच्छा लो भाई अच्छा काफ़ी मज़ा आ रहा है इसमें।
बदन पे कपड़े तब जिंदगी मस्त, तब समंदर पार से बोले बस अब डीएम में लड़कियां लुटती है पर गली गैंग आगे धोखे, तू सूरज पंचोली में चंद्र बोस है, शांति फैलाना हम मंत्र बोलते, तू रो देगा अगर अपन संतरा खोले, पत्थरा तोड़ के निकले इसरो की तरह, छापे नहीं गई दूसरों की तरह। सारे लाइन आप में जा रहे हैं, एक लाइन में 3 लोग 2 लोग ऐसे करके यहाँ पे टर्निंग एरिया सर हम लोग का पीछे है। बाइक का काफ़ी बढ़िया लाइन है, मैं पीछे रहता हूँ, उन लोगों को कवर करता हूँ पीछे से, सारे भाई लोगों को आगे रख देता हूँ। सर हमारे पीछे जरूरत पे खड़ा हो गया है। सामने आ जाता तो मज़ा आ जाता है। मैं भी मेरे भाई के बाइक लेके वीडियो बना रहा हूँ, अभी जिसके बाइक घर पे है और वो बाइक का अभी सही कंडीशन नहीं हो गई। अगर आप कोई फुल सपोर्ट दिखाओ अपने भाई को यार, ये फटाफट हमारे लाइन है गाइस घूमने के लिए। तो अभी रेडी गाइस स्टार्ट हो चुका है अपने सर के लिए जो आए थे, तो सर हम लोगों का पीछे है महिंद्रा X700 और हम लोग पीछे सारे भाई हैं उनके सम्मान के लिए आए हैं। हम लोग सब लोग आगे हैं और सर पीछे पीछे आ रहे हैं। ये हम लोगों का सर काफ़ी गर्व महसूस कर रहे हैं। हम लोग शुरू हुए अगर गाइस शुरू गए सामने जाके रुका रुका बारिश भी आ गई गाइस, बारिश शुरू हो गया है। मैं खींचना नहीं चाहता गाइस, अगर बारिश अगर जोर से आ रहा है तो मैं हम लोग कहीं से अगर सेटल हो जाएंगे, मैं खींचना नहीं चाहता। लाइट में गाइस नहीं चलना चाहिए है, क्योंकि अगर कोई जरा से भी हटा तो कोई आगे तक आ रहा है।
पूरा ख़राब कर दिया। हम लोग का जैसे ही इवेंट शुरू हुआ कुछ समय का रैली जो था कुछ देर चला उसके बाद गए जी पूरा जोरदार है, पूरा बारिश है और बारिश से सब खत्म कर दिया गया, रैली को वहीं पर रद्द करना पड़ा। और उसके बाद गए जो रैली था उनके घर तक चला, बट उसके बाद गए जो ब्लॉग बनाने का वो मन नहीं किया क्योंकि काफ़ी घटिया मतलब रास्ता था, मतलब बस साफ था भाई, जैसा रास्ता नहीं होना चाहिए जैसा था। बट जो भी हो भाई अच्छा हुआ, अच्छा लगा हम लोगों को भी। तो गाइस अभी ब्लॉग को गाइस यही एंड करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में।